दोस्तों आपका स्वागत है मेरे न्यू रैम्बो रॉकी टेक चैनल में। दोस्तों मैं आज आपको JBL का स्पीकर ब्लूटूथ स्पीकर ठीक करके बताऊंगा। दोस्तों इसमें समस्या यह है कि इसमें आवाज़ फटी फटी आती है, तो इस समस्या के समाधान के लिए पहले इसको खोलेंगे। पेचकस या चाकू की सहायता, किसी नुकीली चीज़ की सहायता से इसके कवर को हटा लेंगे। दोस्तों इस तरीके से यहाँ पर हाथ डाल के, ये देखिए इस तरीके से थोड़ा सा निकलने के बाद ये देखिए आप ऊपर से खुल चुका है। तो इसको थोड़ा सा चाकू या पेचकस की सहायता से धीरे धीरे से चारों तरफ से उखाड़ के खोल लेंगे। तो वैसे खुल जाए तो इसको हाथ से आराम से इस तरीके से उंगलियों की सहायता से देखिए ऐसे उखाड़ लेंगे। अब दोस्तों इसके इस कवर को भी हटा लेंगे, जो चिपका हुआ है इसको हटा लेंगे प्यार से। दोस्तों देखिए आवाज़ फटी हुई आने का कारण देखिए दोस्तों, स्पीकर हमारा यहाँ से क्रैक हो चुका है। ये देखिए दोस्तों, ये दिख रहा है आपको उंगली जहाँ मैं लगा रहा हूँ, यहाँ पर देखिए फट चुका है। तो हम इसको चिपकाएंगे, चिपकाने के बाद फिर इसको बजा के देखते हैं। ये देखिए दोस्तों, इसमें कुछ इस तरीके की आवाज़ आती है। ये देखिए स्पीकर फटे होने की वजह से इसमें आवाज़ किर किर करके आ रही है और आवाज़ साफ़ नहीं आ रही है। तो दोस्तों हम इसको चिपकाएंगे, चिपकाने के बाद फिर बजा कर देखेंगे। दोस्तों वीडियो में शायद आपको इसकी आवाज़ क्वालिटी समझ में ना आए, पर आप इसको चिपकाने के बाद इसको बजाएंगे तो इसकी ये समस्या दूर हो जाएगी। ये देखिए दोस्तों, इसको मैक्सोबोंड ये मैंने बनाई है, ये मैक्सोबोंड ट्यूब है, इसको मिलाकर लगाते हैं। ये मैंने इसको बनाकर यहाँ लगा लिया दोस्तों। आप पेचकस की सहायता से इसको इस तरीके से उठा के लगा सकते हैं। लगाने के बाद दोस्तों इसको आधा घंटा 1 घंटे तक सूखने देंगे। सूखने के बाद दोस्तों फिर इसको बजा के देखेंगे।